हिंदू परंपरा और लोक विश्वास के अनुसार पूजा या जप करते समय बार बार जम्भाई आना ऊर्जा की कमी, मानसिक विभ्राव या भावात्मक अस्थिरता का संकेत माना जाता है। कुछ मान्यताओं में यह माना गया है कि जम्भाई के समय मुंह पर हाथ रख लेना चाहिए ताकि आत्मा बाहर ना निकल जाए या नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश ना कर पाए। कई हिंदू और भारतीय ज्योतिष मान्यताओं के अनुसार कार्यस्थल पर जम्भाई आना राहु ग्रह की कमजोरी अथवा आलस्य का संकेत माना जाता है और शुभ नहीं समझा जाता। हिंदू धर्म में गरुड़ पुराण में जम्भाई के बारे में उल्लेख मिलता है। गरुड़ पुराण आचार खंड अध्याय नंबर 109 के आसपास यह बताया गया है कि जब मनुष्य जम्भाई लेता है तब वायु का प्रवाह मुंह से बाहर की ओर होता है। उस समय मुंह ढक लेना चाहिए और हरि का स्मरण करना चाहिए।